ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وقنا أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على قضائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يؤمنون بالله واليوم الآخر صدق الله العلي العظيم. تمام تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے جو کائنات کا خلق فرمانے والا اور تمام کائنات جس کی محتاج ہے اور تمام ہدیے درود و سلام و نزوات مقدسات کے لیے جو باعث خلقت کائنات بھی اور اشرف موجودات بھی. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسكين بولاية علي ابن ابي طالب عليه السلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعجل فرجهم. تمام معزز طالبات اور تمام سامعین اور حاضرین جہاں جہاں تک آواز پہنچے تمام کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکر خداوند متعال کے ساتھ کہ پھر ایک مرتبہ عقائد کے موضوع پر خدا نے توفیق عطا فرمائی کہ کچھ جملے آپ کی خدمت میں عرض کیے جائیں تاکہ یہ بات آگے تک مکمل ہو سکے. عقائد کہ دو مرحلے خاص طور پر یاد رکھے جائیں تو بہتر ہوا کرتا ہے. ایک مبدا اور ایک معاد, جہاں سے انسان کی بنیاد اور آغاز مبدا اور جہاں پر انسان کی بازگشت یا پلٹ کے جانا معاد. مبدا کے لیے اور معاد کو ملاتے ہوئے قرآن مجید فرقان حمید متعدد مقامات پر پروردگار نے نیک اور صالح افراد کی تعریف میں ارشاد فرمائے یؤمنون باللہ والیوم الآخر. خدا کی بارگاہ میں سجدہ کرنے والے, آیات کی تلاوت کرنے والے, اس سے خشوع اور خضوع اختیار کرنے والے عقائد میں اور ایمان میں دو کیفیات کو لیے ہوئے ہوتے, ایک عقیدہ اور ایمان اللہ کی ذات پر اور ایک عقیدہ اور ایمان روز آخرت پر. یؤمنون باللہ والیوم الآخر, دو باتیں خاص, ایک اللہ کی ذات پر ایمان اور ایک روز آخرت پر ایمان. گرچہ کچھ باتیں ہم بیان کر چکے اپنے سابقہ درس میں عقائد کے حوالے سے, اور ہمارا عنوان بھی یہی کہ بنیادی عقائد یقیناً بنیاد مضبوط رہے تو عمارت مستحکم رہتی ہے. انسان سارے اعمال انجام دے مگر عقیدہ توحید درست نہ ہو, انسان سارے اعمال انجام دے مگر خدا کی عدالت کا قائل نہ ہو, انسان سارے اچھے کام کرے مگر ختم یہ مرتبت کی نبوت پر اعتماد نہ ہو, سارے نیک کام کیے جائیں مگر امامت سمجھ میں نہ آئی ہو, تو ویسے ہی قیامت ہو جاتی ہے. البتہ قیامت عقیدہ بھی ہے,
एक क़यामत लफ्ज़ के एतबार से, एक अकीदे के एतबार से। लफ्ज़न क़यामत का उन्वान अकीदे क़यामत से ज़रा मुख्तलिफ है। क़यामत तबाही बर्बादी का नाम है अल्फाज के एतबार से, गरचे ये भी हमारे और आपके मुआशरे में समझे जाने वाले अल्फाज के एतबार से। असलन क़यामत का लफ्ज़ी तर्जुमा है जहाँ पर क़यामत यानी क़याम किया जाए, इक़ामत की जाए, लोग खड़े हो जाएं। अलबत्ता क़यामत की वजह से पहले मैं चाहूँगा कि इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह से अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। किताब का हवाला है एहतजाज तिबरिसी, और उर्दू के एतबार से जिल्द नंबर 2 और अरबी के लिहाज से ये मुख्तलिफ अंदाज से प्रिंट हुई। एहतजाज तिबरिसी 6वीं सदी हिजरी के एतबार से यानी करन शशम के एतबार से अबू मंसूर अहमद बिन अली इब्न अबी तालिब नाम की एक इल्मी शख्सियत ने किताब को मुरत्तब किया। इस किताब में आइम्मे मासूमीन और ख़ास तौर से चाहर्दे मासूमीन के एहतजाजात को बयान किया गया। रावी का नाम है अबू दाऊद, जिनको आप अबू हाशिम के नाम से पहचानते हैं, अबू हाशिम जाफरी, कासिम के बेटे, अल जाफरी यानी कि ये जाफर तैयार की औलाद से थे, और इनको खुदा ने शरफ़ अता किया कि एक से ज़्यादा इमामों की खिदमत में रहे, ख़ास तौर से इमाम जवाद की बारगाह में। सवाल कर रहे हैं, सवाल क्या है? कहते मैंने कहा अबी जाफ़र अस्सानी की खिदमत में, अबू जाफ़र अव्वल इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, अबू जाफ़र सानी इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम, कि मौला बताइए क्या माने हैं कुल हो अल्लाह अहद में, अहद के माना क्या है? बसा औकात हम बहुत से कलिमात तो पढ़ते उसके माना से वाकिफ नहीं होते, या माना से वाकिफ होते हैं मगर सही माना अकाइद के लिहाज से हमारे इल्म में नहीं होते। जैसे कि मिसाल अल्लाह अकबर, मिसाल सुबहान अल्लाह, मिसाल अल्हम्दुलिल्लाह, इसके सही माना अकाइद के लिहाज से क्या बनेंगे? ऐसे एक सवाल किया गया रावी की तरफ से इमाम की खिदमत, मौला बताएं कुल हो अल्लाह अहद में अहद के माना क्या? इमाम इशात फरमाते हैं अहद के माना वो वहदानियत फितरत, इस पर तमाम तर इंसानों का इज्तिमा है। अजीब बात, इमाम अलैहिस्सलाम के अल्फाज को समझने के लिए अल्फाज हैं अल मुजमा अलै बिल वहदानिया, इस पर इज्तमा किया जाए वो वहदानियत के तकाजे हैं अहद के अंदर। नहीं, खुदा का वाहिद होना एक ऐसा अमर है जिससे किसी के लिए भी इनकार मुमकिन नहीं है। अमा समेतहु ए अबू दाऊद, क्या तुमने खुदा की बात नहीं सुनी? खुदा अपने कलाम में कहता यकूल वल्लइन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्ज वसख़रश शम्स वल क़मर लयकूलुनल्लाह। जब इनसे सवाल किया जाए वल्ला इन सअलतुम, हबीब अगर आप इन काफिरों से सवाल कीजिए मन खलक समावात वल अर्ज, किसने पैदा किया है आसमानों को और ज़मीनों को, किसने मुसख़र किया शम्स और कमर को, लयकूलुनल्लाह, तो ये जवाब देंगे सिर्फ अल्लाह ने किया है। इमाम इस आयत को पेश करने के बाद इरशाद फरमाए सुम्मा यकूलूना बाद ज़ालिका लहू शरीकुन व साहिबा, तौहीद का इकरार करने के बाद इन्होंने इसमें मिलावट की,
सुम्मा फिर कह दिया यकूलूना उन्होंने कि वो शरीक भी रखता है और साहिबा अपने साथ खानदान भी रखता है। जैसे कि खुदा के बारे में फरिश्तों के उनवान से बेटियां कहकर याद किया गया या तसलीस के कायल हुए ईसाइयत के इकरार करने वाले। तो कुल हुवल्लाहु अहद में अहद ऐसी वहदानियत का पैगाम है इस पर तमाम के तमाम इंसानियत ने इज्तमा किया, बाद में मिलावट की। या यूं कह लीजिए कि अरब के जोहला पत्थरों को पूजने वाले भी इतनी बात समझते थे कि आसमान ये पत्थर के बुत नहीं बना सकते, जमीन ये पत्थर के बुत नहीं बिछा सकते, ये हमारे हाथों के बने हुए बुत, ये सूरज और चांद को मुसख़र नहीं कर सकते। लयकूलुनल्लाह, तो ये उसके बारे में अल्लाह के कायल हुए। फकुल दो, रावी कहता है मैंने फिर इमाम से पूछा कि कौलहू, ये जो लोग कहते हैं खुदा के बारे में ला तुद्रिकुहुल अबसार, जो कुरान की आयत भी पढ़ी जाती है कि खुदा कौन, ला तुद्रिकुहुल अबसार, जिसे आंखों से दर्क नहीं किया जा सकता, इसके क्या माना? चूंकि ये अय्याम रजब हैं और ख़ास तौर से रजब की 10 तारीख की मुनासिबत को देखते हुए इस उनवान को इमाम जवाद से मंसूब किया गया, यानी तौहीद इमाम जवाद की निगाह में। قال يا ابا هاشم, आप फरमाते हैं ए अबा हाशिम, अवहामुल कुलूब अदुक्कु मिन अबसारिल उयून। ए अबू हाशिम, दिलों के वहम ज्यादा दकीक होते हैं आंखों की बसारत के मुकाबले पर। दिलों के वहम, दिलों के ख्यालात ज्यादा दकीक होते हैं आंखों के बसारत के मुकाबले पर। अंत कद तुदरिक बेवहमिक असिंध वल हिंद। इमाम ने इस जुमले में सिंध का नाम भी लिया। फरमाते हैं अबू हाशिम, बेशक के तुम दर्क कर सकते हो, देख सकते हो अपने ख्याल के एतबार से, बेवहमी का अपने दिल के वहम के एतबार से सिंध को और हिंद को। वल बुल्दान अल्लती लम तदखुलहा, और उन तमाम शहरों को जिनमें तुम कभी दाखिल नहीं हुए। मसलन इस बात को हम आसान कर ले कि जिन जिन शहरों में आप नहीं गए, मसलन आप नहीं गए बास शहरों में दुनिया भर के, अगर आपके सामने शहरों के नाम लिए जाएं तो आप शहरों का तसव्वुर कायम कर सकते हैं। शहर कैसे होते हैं ये आपके इल्म में, कुछ सड़कें हों, कुछ रास्ते हों, कुछ मकानात हों, कुछ इमारतें हों, कुछ रोशनियों का उनवान हो, ये शहर होता है। मसलन इमाम फरमाते हैं कि ए अबू हाशिम, तुम अपने ख्याल में तो ला सकते हो उन शहरों को जिनको तुमने कभी देखा नहीं, जिनमें दाखिल नहीं हुए। वलम तुदरिक बेबसरे का जालिक, और ए अबू हाशिम, तुमने उनको अपनी आंखों से दर्क नहीं किया, खाली दिल में ख्याल किया है। फअवहामुल कुलूब ला तुदरिकुहु, बस ए अबू हाशिम, दिलों के ख्यालात भी खुदा को दर्क नहीं कर सकते, तो फिर किस तरह मुमकिन है कि आंखों की बसारत खुदा को दर्क कर ले? शायद ये जुमला पहले में बयान किया हो कि अगर आप तमाम से सवाल किया जाए कि खुदा का ख्याल कीजिए, तसव्वुर कीजिए, तो जहन जिसको बनाएगा, दिल में जिसका ख्याल आएगा, कौन ज़ात, चेहरा कैसा हो, जिस्म कैसा हो, खुदा न खास्ता। इमाम फरमाते हैं खुदा वो ज़ात है
जिसको दिल का वहम भी हासिल नहीं कर सकता तो आंखें क्या हासिल करेंगी। हालांकि दिल का वहम तो हर उस शय को हासिल कर लेता है इससे आंखों ने देखा भी ना हो। वसुइला अलैहिस्सलाम, फिर सवाल किया गया मौला से, अयजूज अन युकाल लिल्लाह, क्या ये जायज है कि अल्लाह के लिए कहा जाए, इन्नहु शैउन, कि खुदा शय है, क्या ये जायज है खुदा के लिए कि उसको कोई शय कहा जाए। फकाला, इमाम फरमाते नअम, हाई जायज है कि खुदा को शय कहा जाए, लेकिन तो खरिजहु मिन अल हद्दैन, उसको शय कहते हुए उसकी दो हदूद से उसे निकाला जाए, हद्दुल इब्ताल व हद्दुत तशबीह। जब खुदा को शय कहा जाए तो शय किस माना में, ऐसी शय कि जिसका इनकार मुमकिन ना हो, ऐसी शय जिसकी नफी मुमकिन ना हो, ऐसी शय जिसके बगैर कायनात का वजूद मुमकिन ना हो, वह हद्दुत तशबीह। और एक और हद कायम की जाए वो कि उसके जैसी कोई और शय न करार दी जाए, खुदा ऐसी शय है जिसके बगैर कायनात वजूद में नहीं आ सकती, जिसके अलावा सब कुछ बातिल है सिवाय उस शय के, और कोई दूसरी शय उसके मुशाबे नहीं हो सकती। वह अन अबी हाशिम अल जाफरी, फिर अबू हाशिम जाफरी कहते हैं, कल कुन तो इंदा अबी जाफर अस्सानी, मैं बैठा हुआ था इमाम की खिदमत में, फसअलहु रजुल, और इमाम से एक शख्स ने आकर सवाल किया, फकाला, वो शख्स कहता है मौला से, अखबिरनी अन रब तबारक व तआला, अल्लाह अस्माउन व सिफातुन फी किताबिही, वहल अस्मा ओहू व सिफात हो हिया हुआ। कोशिश तो करूंगा कि जरा आसान कर सकूं बात को, लेकिन है बहुत दिक्कत के मसाइल क्योंकि तौहीद का मसला। कहते हैं अबू हाशिम जाफरी के, मैं खिदमत इमाम में बैठा हुआ था, एक शख्स इमाम की बारगाह में आया और आने के बाद सवाल किया मौला से कि मौला मुझे खबर दीजिए रब के बारे में, कि उसके कुछ नाम हैं रब के, उसकी कुछ सिफात हैं जो किताब में बयान की गई, अब आप मुझे बताइए कि अल्लाह के नाम और अल्लाह की सिफात खुद खुदा हैं या खुदा कोई और है, अस्मा और सिफात कोई और है। अब ये बज़ाहिर तो बड़ा आसान भी हो सकता है कि अल्लाह के नाम कितने, क्या 99 नाम अल्लाह के, ये अल्लाह के नाम कितने, अगर दुआए जोशन कबीर में देखिए तकरीबन 1000 नाम है अल्लाह के, तो अगर हर नाम को एक खुदा मान लिया जाए तो खुदा कितने हो गए, और खुदा की सिफात कितनी है, क्या जितनी खुदा की सिफात हैं अगर हर सिफत को खुदा मान लिया जाए तो खुदा हो जाएंगे मुतअद्दिद, बहुत ज्यादा एक के मुकाबले पर। सवाल किया गया, बहुत गौर कीजिएगा, कभी कभी इंसान खुदा के अस्मा को, खुदा की सिफात को, और अस्मा के लिए तो बात और भी आगे जा सकती, अजीब बात है, क्या बात है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, सारे अच्छे नाम अल्लाह के,
और किताब उसूल काफ़ी से रिवायत इमाम जाफर सादिक अलैहि सल्लतु वस्सलाम की। اللهم صل على محمد وعلى محمد فرماتے ہیں والله نحن الاسماء الحسنى قسم بخدا ہم اللہ کے اچھے نام ہیں, ہم اللہ کے اچھے نام, نام اور خدا اور. راوی کا سوال سمجھیے پھر कि जो कुरान मजीद में अल्लाह के नाम बयान हुए, अल्लाह की सिफात बयान हुई, क्या ये नाम और सिफत ही अल्लाह की ज़ात है? सवाल. फ़क़ाल अबू जाफ़र, फरमाया मौला ने इन्ना लिहाज़ल कलाम वजहैन, इस तुम्हारे कलाम की दो सूरतें हो सकती. इन कुंत तकूल, अगर तुम ये कहते हो हिया हुआ, ये अस्मा और सिफात ही खुदा हैं, हिया हुआ, अगर तुम ये कहते हो तो अन्ना उजू अदद व कसरतिन, तो खुदा हो जाएंगे मुतअद्दिद और कसीर. फ़तआला अल्लाहु अन ज़ालिक, और अल्लाह इस बात से बहुत बुलंद है कि उसके लिए तअद्दुद और कसरत का कायल हुआ जाए. व इन कुंत तकूल, और अगर तुम ये कहते हो हाज़िल अस्माउ व सिफात लम तज़ल, कि नहीं ये सारे अस्मा और सिफात जब से खुदा है तब से साथ साथ हैं. ये उसके सारे अस्मा, सारे नाम और सिफात खुदा के साथ साथ जब से खुदा है, यानी हमेशा से. फ़इन्ना मिम्मा लम तज़ल मुहतमिलुन अला वजहैन या अला मानियैन, अगर तुम ये कहो तो इसके भी दो एहतमाल बनते. फ़इन कुल्त लम तज़ल इंदहू फी इल्मिही, इसको रिवायत को पूरे बयान कर लें फिर इसकी तशरीह भी करते. बस अगर तुम कहो कि अल्लाह के नज़दीक उसका, उसके इल्म में सब कुछ था, यानी तमाम नाम उसके अपने और तमाम सिफात उसकी अपनी, तो वह यस्तहिक़ुहा व नअम, और खुदा इसका हकदार भी है, तो बस ये माना दुरुस्त हुए. وَإِن كُنْتَ تَقُولُ, और अगर तुम ये कहो कि लम तज़ल सुवरुहा व हिजाउहा व तक़्तियु हुरूफिहा फ़माअज़ अल्लाह, अगर ये तुम ये कहो कि नहीं ये हमेशा से अल्लाह के नाम और अल्लाह की सिफात और तमाम तर अल्फाज एक एक अलग अलग अलिफ लाम है अल्लाह या रा हा मीम नून, ये तमाम के तमाम हरूफ जब से खुदा है तब से खुदा के साथ साथ हैं. फमाअज़ल्लाह यकून माअहु शयउन गैरुहु, तो ये अल्लाह की पनाह के कोई और शय अल्लाह के साथ अज़ली कही जाए, चाहे वो ये हरूफ ही क्यों ना हो. बल कान अल्लाह ताला ज़करहू वला खल्क सुम खलक़ वसीलतन बैनहू व बैन खल्क़ही, अल्लाह अकेली ज़ात उसने अपनी सिफात को ज़ाहिर किया, अपने नामों को वसीला बनाया अपने और मखलूक़ात के दरमियान. और अब ख़ास जुमला इस पूरे पैराग्राफ का जो माहसल, फरमाते मौला वल अस्माओ व सिफातो मखलूकात, अल्लाह के अस्मा और अल्लाह की सिफात अल्लाह की मखलूकात हैं. वल माना बिहा हुवल्लाह, और इन अस्मा और सिफात का जो माना है वो अल्लाह की ज़ात है.
परवरदिगार आलम के सिफात को देखिए, उसके नामों के अतबार से तो आपस में आपको महसूस होगा कि बहुत से सिफात ऐसी हैं जो मुतज़ाद हैं। क्या मतलब? अल्लाह कहार भी है, अल्लाह जब्बार भी है, अल्लाह कादिर भी है, अल्लाह गफ्फार भी है, अल्लाह सत्तार भी है। वला युकालु लहु कलीलुन वला कसीर, उसके लिए नहीं कहा जा सकता कि थोड़ा है कि ज्यादा है। वला किन्नहुल कदीम फी जातिही, लेकिन वो कदीम है अपनी जात के एतबार से। ले अन्ना मा सिवल वाहिद मुतजज्जिउन, खुदा के सिवा बाकी तमाम के अज्जा हो सकते। मिसाल देता हूं मैं आपको, शायद आपने बहुत सारे इमाम बारगाहों में या बहुत सारी दुकानों पर तबर्रुकात की एक तोगरा मुलाहिजा किया। इस पर लिखा है अल्लाह, और अल्लाह के अलिफ को मीम मोहम्मद बनाया पूरा, फिर अली, फिर फातिमा, फिर हसन और हुसैन। कभी गौर किया इसका मतलब क्या हुआ? आप इसे चूमते हैं, उठाते हैं, ये पैगाम क्या है कि अल्लाह के लफ्ज के अंदर पांच अगर इन हरूफ को जमा किया जाए तो अल्लाह का लफ्ज मुकम्मल होता। वो तसलीस कहते हैं, हमने तखमीस कर दिया। एक और मिसाल समझाने के लिए, बस औकात ये जो तुगरे बनाए जाते हैं, ये जो तबर्रुकात की दुकानों पर लोगों को मुतवज्जे किया जाता है, लाजिम है कि हर बात दुरुस्त हो, हर बात काबिल कबूल हो। जैसे नादे अली का तुगरा शेर बना हुआ है, शेर इसकी दुम भी है, शेर जिसकी चार टांगे हैं, शेर जिसके पूरा चेहरा शेरों वाला है, इसके दो कान भी, ये क्या मतलब है? असद बमाने हैवान या असद बमाने शुजा? अगर बमाने शुजा है तो खाली हैवान बना दिया। क्या मैसेज है इसका? मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम अफजल इंसान। नाम निहाद पढ़ने वालों ने इस जुमले को ऐसे पढ़ दिया, करबलाए मौला में मकाम असद व फिजा, और वहां ये पढ़ दिया गया बाज की तरफ से, जी मौलाए कायनात शेर की शक्ल में आ गए थे। तो शायद वो इसी से मुतासिर हुए होंगे, जब नादे अली शेर हो सकती तो खुद मौला अली शेर क्यों नहीं बनेंगे। ला हौला वला कुव्वत, जहला की बात से इख्तलाफ करते हुए। तो लफ्ज परवरदिगार, लफ्ज अल्लाह, ये अल्लाह जो लफ्ज है ये खुदा है, या इस अल्लाह के जो माना हैं मकसूद वो खुदा है? अगर लफ्ज अल्लाह खुदा है तो ये अगर हुरूफ ना हो, अलिफ निकाल दें, लाम निकाल दें, अलिफ निकाल दें, फिर लाम निकाल दें, अल्लाह टूट जाएगा। वला युकालु लहु कलील वला कसीर, खुदा की जात में ना कोई कसीर है ना कलील है, वो कदीम है, अपनी जात में कदीम है। उसके माँ सिवा जो भी है वो सब का सब अज्जा से मिल के बना है, तरकीब हो सकती है, मट्टी से, पानी से, हवा से, आग से मिलकर बने इंसान के अज्साम। वल्लाहु वाहिदुन वला मुतजज्जी वला मुतवहिम बिल किल्लत वल कसरा। जब आप जहन में खुदा को लाइएगा, छोटा खुदा बड़ा खुदा का, छोटा खुदा कलील, बड़ा खुदा कसीर, वही एक बात जो हम लफ्ज़ अल्लाह हो अकबर में बयान करते, जब आपने कहा अल्लाह हो अकबर
अल्लाह बुजुर्ग को बरतर है, किससे बड़ा है अल्लाह। बाज हमारे नादान दोस्तों ने शहजादे अली अकबर के लिए कहा, ये अली अकबर वो अल्लाह अकबर। जब कभी इंसानों के लिए सिफात बयान हो तो इंसान है महदूद, इंसान है मखलूक, और जब कभी वही सिफात बयान हो अल्लाह के लिए तो इंसान अपने मानी में खुदा की सिफात का तर्जुमा न करे। खुदा की सिफात जब उससे मंसूब हो तो उनका तर्जुमा लामहदूद और मखलूक के बजाय खालिक के माना में किया जाएगा। अब इसको आसान करते हैं कि वो सरकारे सैयद शहदा के सारे बेटों के नाम अली, जब सारे अली हैं तो छोटा अली कौन है, बड़ा अली कौन है, दरमियान का अली कौन, तो इसलिए एक हुए अली अकबर। अकबर माने वो छोटे अली से जो बड़ा अली है वो अली अकबर। अब कही अल्लाह अकबर तो कोई छोटा अल्लाह मौजूद नहीं है, इससे कहीं ये बड़ा अल्लाह है तो वो छोटा अल्लाह जो है वो सगीर हो गया या अकबर हो गया। नहीं, अल्लाह अकबर मिन अई यहमद, जितनी उसकी तारीफ की जाए, जितनी उसकी सिफात बयान की जाए, वो तमाम अपनी बयान की गई सिफात और तारीफ से भी बुलंद है। इमाम फरमाते हैं जब तुम कहते हो अल्लाह के बारे में इन अल्लाह कदीरुन, तो खबर तान्नाजु शई उन, तुम खबर देते हो कि खुदा कदीर यानी खुदा को कोई शय आजिज नहीं कर सकती। फनफई तबिल कलिमत अलआजज, तुमने अल्लाह से नफी की आजिज होने की। व जअल तलअजल सिवा, और अल्लाह के सिवा तमाम को तुमने आजिज कह दिया। जब आपका ये खुदा कदीम, सिर्फ खुदा कदीम है, सिर्फ खुदा कादिर है, खुदा कादिर है सिर्फ, तो खुदा के मां सिवा सब आजिज हो गए। इसके दो फायदे हुए, एक खुदा के लिए आपने ऐलान किया, खबर दी कि खुदा को कोई चीज आजिज नहीं कर सकती, और बाकी तमाम खुदा के मां सिवा सब कहीं ना कहीं जाकर आजिज हो जाते। वह कजालिक, इसी अंदाज से कौलू का तुम्हारा यह कहना कि अल्लाह आलिम, अल्लाह आलिम है। इन्नमा नफ़ईत बिल कलिमत अल जहल, तुमने खुदा की जात से जहल की नफी कर दी, खुदा जाहिल नहीं है। वजअलत अल जहल लिस्सिवा हो, और जो खुदा के मां सिवा जो भी है वह जाहिल। अब खुदा अपने इल्म से जिसको चाहे इल्म अता करे, लेकिन खुदा जब आलिम है, सिर्फ खुदा आलिम है, तो हमने जब जुमला कहा तो खुदा से जहल की नफी कर दी। फ़ाइज़ा अफ़नल्लाहुल अशिया, अगर खुदा तमाम अशिया को फना कर दे तो ये सूरत, ये हिज्जो, ये हरूफ सब खत्म हो जाएंगे। ये जो अल्लाह के अस्मा और सिफात पढ़ रहे हैं, अगर खुदा तमाम हरूफ को ख़त्म कर दे तो ये ख़त्म हो जाएंगे। बहुत से मकामात पर इंसान अल्फाज को जब खुदा समझने लगे तो मसाइल आ जाते हैं। जब अलिफ लाम अलिफ है नहीं थे तब भी खुदा खुदा था, और जब ये लफ्ज़ अल्लाह के हरूफ नहीं होंगे तब भी खुदा खुदा रहेगा। रहमान के जब हरूफ नहीं थे तब भी वो रहमान था, और जब रहमान के हरूफ ख़त्म हो जाएंगे तब भी रहमान रहेगा।
तो असलन इन तमाम अस्मा और सिफात का ताल्लुक खुदा के मार्फत के वसीलों से, ये सब खुदा की मखलूकात हैं। जो हुरूफ हैं वो अल्लाह ने बनाए। फ़क़ाल रजुल, फिर इमाम की बारगाह में वो कहता है शख्स, फ़कैफ़ा समयना रब्बना समीया, मौला हम कैसे कह सकते हैं अपने रब को कि वो सुनने वाला है, क्योंकि हमने देखा कायनात में सुनने वाले सुनते हैं अपने कानों से, तो क्या खुदा भी सुनता है? अभी आप नमाज में क्या पढ़ते हैं, समय अल्लाहु लिमन हमिदहु, जिस पर बरादरान अहले सुन्नत कहते रब्बना वलकल हम्द, आपके बाज़ उलमा पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, समय अल्लाहु लिमन हमिदहु, जब कभी नमाज में तवज्जो कायम न हो रही हो तो इस जुमले पे गौर कीजिएगा, समय अल्लाहु लिमन हमिदहु, अल्लाह सुनता है उसकी आवाज को जो उसकी हम्द कर रहा हो, और आप तो हम नहीं कर रहे होते, आप तो अल्फाज अदा कर रहे हैं और तवज्जो कहीं और है, घर के सारे मसले हल हो नमाज के अंदर, तो क्या सुनेगा, आप बोल क्या रहे। खैर, इस वजाहत के साथ इमाम फरमाते फ़क़ाला लिअन्नहु ला यख़्फ़ा अलैह मा युद्रिकु बिल अस्मा वलम नुसिफ़ बिस्समअ अल माक़ूल फिर रास, फरमाते उस पर पोशीदा नहीं है कि जो तुम समाअत से दर्क करते हो उस पर वो पोशीदा नहीं है, वो अल्फाज नहीं सुनता, उस पर वो पोशीदा नहीं है, तुम्हारे पास इल्म आया है समात के जरिए से, उसका वो भी आलिम है, वलम नुसिफ हो बिसम इल्माकूल फिर रास, जब तुम अल्लाह को कहो समी है तो उसके लिए किसी कान का तसव्वुर मत करना जो सर का हिस्सा करार दिया जाए, खुदा बगैर कानों के सुनता है। कभी कभी मुहावरा पढ़ा जाता है कि दीवारों के भी कान होते, हालांकि दीवारों के कान तो नहीं होते, तो फिर किसके कान होते जो सुनता है। कभी इंसान समझे शायद कि अब कोई सुनने वाला नहीं है, जब इंसान ने यह तस्वुर के कोई सुनने वाला नहीं तो काफिर हो गया, क्योंकि खुदा कौन है, समीय। अब आप अगर कहें कि कोई सुनने वाला नहीं है, नहीं है सुनने वाला, वह कजालिक समयना बसीरा, और इसी अंदाज से हम कहते हैं अल्लाह के लिए बसीरा कि खुदा देखने वाला है, ले अन्ना ला यख्फा अलैह, उस पर पोशीदा नहीं होती, माँ युद्रे को बिल अबसार, जो आंखें देखती हैं वो इल्म अल्लाह पर मख्फी नहीं है, रंग शख्स वगैरह वगैरह, लेकिन उसकी आंखें नहीं हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर खुदा किसी भी जात में सलाहियत पैदा कर दे देखने की, तो वो चीजें देख सकती हैं चाहे उनकी आंखें हों या ना हो। ये जो आंखें देखती हैं तो आंखें बजाते खुद नहीं देखती, बल्कि खुदा ने इनको देखने की सलाहियत दी है, वो जब चाहे वापस ले ले, आंखें रह जाएंगी, दिखाई नहीं देगा। ये क्या हुआ, अचानक से इंसान की आंखें काम करते करते किसी बीमारी का शिकार हुई, आंखें तो रह गईं, बिनाई चली गई,
बिनाई भी है, आंखें भी हैं, मगर रूह चली गई। अब आंखें मगर देख नहीं सकते। खुदा समी भी है और बसीर भी, लेकिन खुदा की आंखें नहीं हैं। वो आंखें देने वाला है, आंखों का मोहताज नहीं है, आंखों का परवरदिगार है। तो जितना इल्म मुझे और आपको आंखों से देख के मिलता है, वो इल्म खुदा से मख्फी नहीं है, इसलिए उसे कहते हैं कि वो बसीर है। वो कहां तक देखता है? उसका वजूद, उसका एड्रेस क्या है? कोई अगर आपसे पूछे, बताइए खुदा का पता कहां पर, खुदा कहां मिलेगा? आप में खुदा मिलेगा मस्जिद में? गलत। खुदा कहां मिलेगा? क्या मुसल्ले पर? गलत। खुदा कहां मिलेगा? आइए खुद खुदा से पूछते हैं कि उसका एड्रेस क्या है। तो खुदा ने सूरह मुबारक काफ में आयत नंबर 16, 17, 18, 19, 20, इन तमाम आयात पर गौर कीजिए तो ये आपको बता रहे, वलकद खलकनल इंसान وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, और देखो हमने इंसान को खल्क किया और हम जानते हैं जो इंसान के दिल में ख्याल गुजरता है। सूरह काफ। وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, खुदा का एड्रेस क्या है? वो कहता है मैं नहीं, हम ज्यादा करीब हैं। उर्दू जुबान में तर्जुमा नहीं हो सकता अकरब का। एक है करीब, एक है करीब तर, करीब तरीन। अरबी जुबान के एतबार से करीब और अकरब बहुत ज्यादा करीब। इस बहुत में कितनी गुंजाइश है ये नहीं मालूम। ये रखे हुए सब सेट रखे हुए यहां पर सेल, करीब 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 करीब। अकरब कौन? सबसे करीब हो, सबसे करीब। कितना करीब? आप फासला अब आपने, इस लिहाज से खुदा के लिए लफ्ज अकरब इस्तेमाल उसने खुद किया। मिन हबलिल वरीद, ये वरीद कहते हैं रगों को, वेंस। हबल कहते हैं रस्सी को, और रस्सी जब भी बनती है तो खाली एक धागा नहीं होता, 3, 4, 5 धागे मिलाते हैं रस्सी बन जाती। हबलिल वरीद, ये शेरा के हयात थे, जो रगों की बनी हुई एक रस्सी है, खुदा इससे भी करीब है। लोग खुदा को ढूंढते हैं आसमानों को, आवाज या अल्लाह, अल्लाह कहां पर? अल्लाह यहां पर है। वो सजदे में गए, शायद अल्लाह वहां मिल जाए। खुदा कहता है मैं सजदे में नहीं मिलने वाला,